પશ્ચિમ અને મધ્ય રેલવેના જનરલ મેનેજર વિવેક કુમાર ગુપ્તાએ વરિષ્ઠ રેલવે અધિકારીઓ સાથે સાબરમતી કલ્લોલ મહેસાણાના સેક્શનનું વિગતવાર નિરીક્ષણ કર્યું હતું આ નિરીક્ષણ દરમિયાન રેલવે ટ્રેક લેવલ ક્રોસિંગ નાના અને મોટા પુલ પોઈન્ટ અને ક્રોસિંગ સેક્શન ક્વ અને સાબરમતી અને પાલનપુર વચ્ચેના વિવિધ સલામતી ધોરણોની સંપૂર્ણ સમીક્ષા કરવામાં આવી હતી સંબંધિત અધિકારીઓ સાથે રેલ સલામતી સંબંધિત વિવિધ પાસાઓની વિગતવાર ચર્ચા કરવામાં આવી હતી સાબરમતી કલોલ સેક્શન પર સ્થિત લેવલિંગ ક્રોસિંગ નંબર બસો ચાલીસનું સંપૂર્ણ નિરીક્ષણ કરવામાં આવ્યું હતું આ ઉપરાંત અમૃત સ્ટેશન યોજના હેઠળ કલોલ રેલવે સ્ટેશન પર ચાલી રહેલા પુનર્વિકાસ કાર્યની પણ સમીક્ષા કરવામાં આવી હતી અમૃત ભારત સ્ટેશન યોજના હેઠળ મહેસાણા સ્ટેશન પર ચાલી રહેલા પુનર્વિકાસ કાર્યનું નિરીક્ષણ કરવામાં આવ્યું હતું आरपीएफ पोस्ट, रूम, आरटीडी डेपो, एसएसएसपी ऑफिस, रेलवे रेलवे हेल्थ यूनिट कॉलोनी समीक्षा नमस्कार जैसा आपको मालूम है आज अहमदाबाद से लेकर पालनपुर तक जो एक रेलवे के और सुरक्षा के मद्देनजर हम लोग साल में एक बार वार्षिक निरीक्षण करते हैं उसी के तहत पूरे सभी स्टेशन का सुबह आप सावरमती से हम लोगों ने शुरू किया था नौ बजे से और पालनपुर तक सभी स्टेशन्स का ट्रैक का ट्रैक के जो भी इम्पोर्टेंट फीचर्स होते हैं जैसे ब्रिज है लेवल क्रॉसिंग है टर्न आउट है कर्व्स हैं उन सभी का बहुत ही विस्तृत निरीक्षण का एक प्रोग्राम तैयार किया गया है उसी के तहत हम सभी अपने हेडकोर्टर के सभी सीनियर ऑफिसर के साथ और मंडल रेल प्रबंधक और उनकी टीम के साथ आज यहाँ निरीक्षण कर रहे हैं माननीय सांसद और माननीय विधायक भी यहाँ पर मौजूद हैं महसाना में और मुझे आप लोगों को बताते हुए खुशी है कि अभी हाल ही में हम लोगों ने अधिराज मोती से बीजापुर से अमलासन ये पूरे ट्रैक का जो सी इंस्पेक्शन होता है वो कंप्लीट कर लिया है और बहुत जल्द ही वो सेक्शन पर भी हम लोग प्लानिंग करेंगे एक दोबारा से जो कन्वर्टेड सेक्शन है गेज के ऊपर नई ट्रेन स्टार्ट करने का और इस सेक्शन में जो डबल लाइन पूरी हो गई है महसाना से पालनपुर कंप्लीट हो चुकी है वहाँ पे डीएफसी की लाइन भी बनी हुई है उनमें भी हमारा ट्रैफिक का आवागमन काफ़ी सुचारू रूप से चल रहा है उसकी वजह से भी हमारा कुछ कैपेसिटी अवेलेबल है हम उसकी पूरी गलत प्लानिंग कर रहे हैं कि इस सेक्शन में और एडिशनल हम लोग कितनी ट्रेन चलाई जा सकती है पहले उनकी जगह आर और आर उन दोनों का हम लोगों ने एक प्लान तैयार किया है और जहाँ भी इस तरह की समस्या है जनप्रतिनिधियों की डिमांड भी रहती है और वैसे भी हमें भी पता रहता है कि जहां पुरानी लेवल क्रॉसिंग है गाड़ियों की संख्या बढ़ गई है ट्रैक्स की संख्या बढ़ गई है उसके मद्देनज़र यात्रियों को के साथ की सुरक्षा भी सुनिश्चित होती है आर बनाने से आर बनाने से और जो हमारे किसान भाई हैं उनको भी आवागमन में किसी समय भी रेल की वजह से रुकने की आवश्यक जरूरत ना पड़े उसके लिए हम लोग पूरा प्लानिंग कर रहे हैं और अभी तो रेलवे ने ये डिसाइड कर लिया है कि पूरा फंडिंग भी रेलवे खुद करेगा एलसी एलिमिनेशन जो लेवल क्रॉसिंग एलिमिनेशन का एक हम लोगों ने लक्ष्य रखा है माननीय प्रधानमंत्री और माननीय रेल मंत्री का जीरो लेवल क्रॉसिंग का एक प्लानिंग तैयार किया हुआ है उसके तहत सारे लेवल क्रॉसिंग्स पर या तो आर या आर बनाने की एक पूरी योजना तैयार की गई है तो परिचालन की दृष्टि से कुछ जगह पर ये सुविधा नहीं हो पाती कि एक नंबर प्लेटफॉर्म पे सब गाड़ी आए इसीलिए फुट ओवर ब्रिज का निर्माण किया जाता है और यात्रियों के लिए एस्केलेटर लिफ्ट वो भी लगाए जाते हैं क्योंकि जब डबल लाइन होने के बाद किसी एक प्लेटफॉर्म पे एक ही डायरेक्शन गाड़ी आ सकती है दूसरी डायरेक्शन की गाड़ी दूसरे प्लेटफॉर्म पे लेना अनिवार्य हो जाता है जिससे हम ट्रेन की संख्या भी बढ़ा सकते हैं लेकिन साथ में जो आधारभूत सुविधाएं हैं उनको देने के लिए हम बिल्कुल वचनबद्ध हैं और क्रमबद्ध तरीके से सभी स्टेशन पे वो सुविधाएं दी जा रही हैं आपने देखा होगा महसाना में भी कितनी सारी सुविधा दी गई है सारा स्टेशन का बिल्कुल सौंदर्यीकरण किया गया है सर्विटिंग इंप्रूव किया गया है प्लेटफॉर्म इंप्रूव किए गए हैं एफ भी इतना अच्छा बना दिया गया है वो तो सब उसी प्लानिंग के तहत चल रहा है सर मेहसा की तरफ पाटन भी से, भी बहुत सालों से काम चल रहा है या से से आता है है मगर काम इतनी गति चलता कि और पैसेंजर को बहुत दिक्कत तो हो जाए इसके बारे में काम आपने मालूम है कि रेलवे काफी संख्या में काम कर रहा है जैसे मैं पूरे भारतवर्ष की बात करूं तेरह सौ सैंतीस स्टेशन अमृत स्टेशन सेलेक्ट किए गए हैं सिर्फ वेस्टर्न रेलवे में 108 सौ स्टेशन पे काम चल रहा है तो काम ज्यादा है लेकिन आप सबको ये भरोसा दिलाना चाहते हैं अगले एक से दो साल में सभी स्टेशन में हमने जहां भी काम शुरू किया कम्पलीट कर लेंगे तो, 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 तो बहुत सारे पैसेंजर को मैसा पड़ता है ये भी देख लेंगे हम लोगों ने धीरे धीरे जैसे आपको मालूम है कि कोविड के दौरान कुछ जगह स्टॉपेज बंद किए गए थे कुछ गाड़ियों के स्टॉपेज रेस्टोर किए गए हैं बट जहाँ पे अभी और आवश्यक होगा रिक्वायरमेंट के हिसाब से और स्टॉपेज भी रेलवे मिनिस्ट्री डेफिनेटली विचार कर रहा है और दे रहा है क्रमवध तरीके से गुजरात तो के ज्यादातर लोग महाराष्ट्र मुंबई में रहते हैं यहाँ से कोई ट्रेन का डिपार्चर हो और सब नॉर्थ गुजरात दिजन को बेनिफिट मिले इसके बारे में कोई आयोजन है या शॉर्टली बिल्कुल बिल्कुल ये रिक्वायरमेंट पहले भी दी हुई है माननीय सांसद के साथ सांसदों के साथ भी हम लोगों ने मीटिंग की थी उसमें भी रिक्वायरमेंट हमारे नोटेड है जैसे आपको मालूम है अहमदाबाद और साबरमती दोनों स्टेशन पे अभी काफ़ी बड़ा काम चल रहा है और उनके तहत अभी सावरमती में प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन वो बंद है अहमदाबाद में प्लेटफॉर्म नंबर नौ दस ग्यारह बारह उन सब पे काम चल रहा है ये सब काम मार्च छब्बीस तक या मैक्सिमम अप्रैल तक हमारे पूरा होने की उम्मीद है उन काम के बाद मुझे साबरमती में और अहमदाबाद में दोनों में एडिशनल प्लेटफॉर्म की सुविधा मिल जाएगी वहाँ से ट्रेन थ्रू जा पाएंगी मुंबई की तरफ उसके बाद हम डेफिनेटली ये प्लानिंग में है यहाँ की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जैसा आपने अभी थोड़े दिन पहले न्यूज़पेपर्स में पढ़ा भी होगा शायद एक बहुत ही वृद्ध योजना तैयार की गई है जिसमें कैपेसिटी डबल करने की बात की गई कि जितनी ट्रेन जैसे वेस्टर्न रेलवे में अभी आज की तारीख में हम दो ट्रेन चलाते हैं उनको बढ़ाकर साढ़े चार सौ ट्रेन करने का प्लानिंग दो तो सौ तो तो ट्रेन की करीब वृद्धि की जाएगी अगले पाँच सालों में तो वो क्रमवत तरीके से किया जाएगा और सभी इलाकों को ध्यान में रखते हुए परिचालन किया जाएगा में काम नहीं कर सकती ट्रायल कुछ नहीं हो, होगा तो अच्छे से होगा बिल्कुल इस, स्पेसिफिक बता रहा हूँ साबरमती अहमदाबाद में काम चल रहा है और एक बड़ी योजना हमने तैयार की है जिसके तहत एडिशनल ट्रेन चलाना ये हमारी प्लानिंग में है और हम करेंगे हाँ वो मालूम है बेचरा जी रनुज के लिए जो एक सी आर एस इंस्पेक्शन का प्लानिंग है वो ऑलरेडी हम लोगों ने पेपर तैयार कर लिए हैं और बहुत जल्दी सीआरएस का इंस्पेक्शन होने के बाद वहाँ पर ट्रेन चालू होना पॉसिबल रहेगा महसाना से होते हुए बिल्डिंग हमारा ऑलरेडी कनेक्शन अवेलेबल है तो ऑल्टरनेट अभी जो भी प्लानिंग की जा रही है वो दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए पैसेंजर और फ्लाइट दोनों को ध्यान में रखते की जा रही है अभी पालनपुर से गांधी धाम भी डबल का चार लाइन की जा रही है तो फिलहाल ये प्रोजेक्ट अभी हमने हाथ में लिए हुए हैं ट्रैफिक के रिक्वायरमेंट को देखते हुए तो है। तो मैंने अभी बताया कि अधिराज मोती बीजापुर और बीजापुर से अमलासन दोनों सेक्शन का कमिश्नर और रेलवे सेफ्टी का इंस्पेक्शन हो चुका है અભી હવે કુચમે ઓએચી કા કામ કરના ઓવરહેડ ઇક્વિપમેન્ટ કા કામ કરના દો મહિને પૂરા હો આજે રેલવેના જીએમ સાહેબ અને સાહેબ સહિતની આખી ટીમ વાર્ષિક ઇન્સ્પેક્શન હોય છે એ અંતર્ગત નવા ડેવલપમેન્ટ અંતર્ગત જોવા માટે અને રેલવે દ્વારા વધુમાં વધુ સેવા કેવી રીતે આપી શકાય એના પરીક્ષણ માટે આજે અહીંયા મહેસાણા ખાતે વધાર્યા છે આપ સૌને મારે જાણકારી એટલા માટે આપવી છે કે મહેસાણાના વગેરે થઈ ગયું છે આપણા ટીબી રોડ ઉપરની જે આર આરયુબી બે પાસ થયેલા છે એનું કામ પણ ટૂંક સમયમાં શરૂ થનાર છે આવનારા દિવસોની અંદર રેલવે દ્વારા અહીંયા જે પ્લેટફોર્મની અંદર એક રેસ્ટોરન્ટ એક મોલ આપણા મહેસાણા શહેરના પણ અંદર બનવાનો છે રેલવે દ્વારા આખું આધુનિકીકરણ મહેસાણાથી અંબાજી આબુ રોડ સુધીની નવી લાઈન લાઈનનું પણ કામ ચાલી રહ્યું છે એટલે માન્ય પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્રભાઈ મોદી સાહેબના નેતૃત્વમાં અને આપણા રેલવે મંત્રી અશ્વિનીજી જે પ્રકારે આખા દેશમાં રેલવેનું નેટવર્ક તૈયાર કરી અને લોકોની સુખાકારી થાય લોકોને રેલવે દ્વારા વધુમાં વધુ પ્રવાસ થાય અને પર્યાવરણની પણ જાળવણી થાય એટલે ઇલેક્ટ્રિક માધ્યમથી સો સો ટકા જયારે રેલવે આખા દેશમાં થઈ ગયું છે ત્યારે મહેસાણા જિલ્લા અને મહેસાણાની આજુબાજુમાં જેટલા પણ ખેડૂતોના પણ પ્રશ્નો છે એના માટે રેલવે સકારાત્મક રીતે એના ઉકેલ માટે તૈયાર છે જે આરયુબી ના પ્રશ્નો છે એના માટે પણ રેલવે માટે ની સકારાત્મક ભૂમિકા છે એટલે કુલ મિલાવીને રેલવે અને પ્રજાજનો બંને સાથે મળી અને દેશના વિકાસમાં કેવી રીતે સહભાગી થઈ શકાય એના માટેનો આખો માન્ય જીએમ સાહેબ અને ડીઆરએમ સાહેબ સહિતના અધિકારીઓનો આજે પ્રવાસ છે જિલ્લાના ધારાસભ્યશ્રીઓ પણ આજે ઉપસ્થિત છે અમારા જિલ્લા ભારતીય જનતા પાર્ટીના અધ્યક્ષ સહિતના લોકો ડીઆરયુસી ના

પરંતુ જે સમય મર્યાદાની અંદર રેલવેના પ્રશ્નોની કેટલીક સમય મર્યાદા હોય છે રેલવે છે રેલવે મંત્રી દ્વારા જીએમ સાહેબ ને ડીઆરએમ સાહેબ દ્વારા ઉકેલ આવ્યો એટલે આવા તમામ પ્રશ્નોનો ઉકેલ રેલવે તંત્ર પ્રજા સાથે સુખાકારી કેવી રીતે રહી શકાય લોકોને સુવિધા લેવા માટે રેલવે છે લોકોને દુઃખી કરવા માટે રેલવે નથી એટલે પ્રશ્નો તો આવવાના પણ એનો ઉકેલ સકારાત્મક લાવવામાં રેલવે તંત્ર હંમેશા પ્રજાની પડખે હોય અનુપસિંહ ચાવડા દિવ્યાંગ ન્યૂઝ મહેસાણા